शीर्षक भीगी लुगदी और बांस की छलनी का ठहराव। भाग, बांस की छलनियां और पानी का पहलों में बम झोंका। शायद तुम्हें याद हो उस पारंपरिक शाला के पत्थरों से बने दालान की वो ठंडी सुबह, जब पानी के गहरे होश से उठती मध्यम नमी के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों में थमी वो बांस की बारी, छलनी और मेरे हाथ में रेशों का वो गीला हिस्सा। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही तैयार कर लिया था इस जीवन का नया किस्सा। तुमने लुगदी के गाढ़े खोल को हौले से हिलाते हुए कहा था, ये सफेद रेशा कितना बारीक है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस महकते कक्ष में सिर्फ तुम्हारी उपस्थिति का साया ही मुकम्मल किनारा लगता था। वो ढलती खपरेल की छत के छोटे से झरोखे से छनकर आती हुई सुनहरी मटमैली किरणें, जैसे हमारे इस पहले कलात्मक मिलन के स्वागत में वक्त ने झुका दी हो अपनी कोमल पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमा वो कोमल कपास के भीगे कण जो धूप की रोशनी में चमक उठते थे। खुदा गवाह है उसे देख कर मेरी जिंदगी की हर जी हुई राह पल में सीधी हो जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन धरातल है। और मुझे समय की इस निरंतर बहती हुई शांत लहर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। पर्दे सफेद पन्ने और दीवारों पर जमी धूप, धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत वर्कशॉप के सूने और सर्द कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम काम करते करते अचानक रुककर धूप में सूखने के लिए रखे कोरे पन्नों को निहारती हो, सच कहूं तो तुम पानी की तरह बहते हुए इस वक्त की रफ्तार को एक पल में थाम देती हो। तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो बाहर चलती तेज हवाओं का तीखा शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पत्थरों के बीच सूखते हुए नए कागज की वो सौंधी सौंधी महक चलती है,
मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है, जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवर और इंसानी बस्तियों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल माँ। तुम्हारी निश्चल सादगी ही तो मेरी इस कोरी दुनिया का सबसे कीमती और सुंदर सरमाया है। तभी तो मैंने अपने जीवन के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। पारदर्शी बूंदे और कलाई की पीली गूंज, और फिर वो खिड़की के बाहर ढलती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल सुनहरे और सिंदूरी रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक कसीम सुकून से भर जाता है। कार्यशाला की उस खुरदरी लकड़ी की भरी मेज पर दिखती हुई ढलती धूप की वो कोमल रंगत, जैसे हमारी इस पाकसंग कोरी कायनात ने बिखेर दी हो अपनी सबसे खूबसूरत रहमत। तुम्हारी कलाई की वो रंगीन चूड़ियां जब छलनी को पानी से बाहर निकालते हुए आपस में हौले से टकराती है, ऐसा लगता है जैसे शांत कारखाने की गहराई से कोई प्राचीन और पवित्र राग गाते हैं। तुमने एक बार शर्मा कर अपनी आंखें झुकाते हुए मुझसे बहुत धीरे से कहा था, ये रेशा चाहे कितना भी कोमल हो और पानी में घुल सकता हो, मुझे हमेशा तुम्हारी परछाई बनकर रहना था। भाग बांस की छलनियां और पानी का पहला मध्यम झोंका। शायद तुम्हें याद हो उस पारंपरिक शाला के पत्थरों से बने दालान की वो ठंडी सुबह, जब पानी के गहरे हौज से उठती मध्यम नमी के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों में थमी वो बांस की बारीक छलनी और मेरे हाथ में रेशों का वो गीला हिस्सा। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही तैयार कर लिया था इस जीवन का नया किस्सा। तुमने लुगदी के गाढ़े घोल को हौले से हिलाते हुए कहा था, ये सफेद रेशा कितना बारीक है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस महकते कक्ष में सिर्फ तुम्हारी उपस्थिति का साया ही मुकम्मल किनारा लगता था। वो ढलती खपरेल की छत के छोटे से झरोखे से छनकर आती हुई
भरी मटमैली किरणें, जैसे हमारे इस पहले कलात्मक मिलन के स्वागत में वक्त ने झुका दी हो अपनी कोमल पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमा वो कोमल कपास के भीगे कण जो धूप की रोशनी में चमक उठते थे, खुदा गवाह है उसे देख कर मेरी जिंदगी की हर उलझी हुई राह पल भर में सीधी हो जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन धरातल है। और मुझे समय की इस निरंतर बहती हुई शांत लहर के हर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। भागे सफेद पन्ने और दीवारों पर जमी धूप धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत भर कशाफ के सूने और सर्द कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम काम करते करते अचानक रुककर धूप में सूखने के लिए रखे कोरे पन्नों को निहारती हो, सच कहूं तो तुम पानी की तरह बहते हुए इस वक्त की रफ्तार को एक बनकर थाम देती हो। तुम्हारी आँखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो बाहर चलती तेज हवों ना तीखा शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पत्थरों के बीच सूखते हुए नए कागज की वो सौंधी सौंधी महक चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है। जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवरों और इंसानी बस्तियों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल बाहों में आकर। तुम्हारी ये निश्चल सादगी ही तो मेरी इस कोरी दुनिया का सबसे कीमती और सुंदर सरमाया है। तभी तो मैंने अपने जीवन के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। पारदर्शी बूंदे और कलाई की पीली गूंज
और फिर वो खिड़की के बाहर ढलती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल सुनहरे और सिंदूरी रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। कार्यशाला की उस खुरदरी लकड़ी की भारी मेज पर दिखती हुई ढलती धूप की वो कोमल रंगत, जैसे हमारी इस पाप संगीता बरको। शीर्षक भीगी लुगदी और बांस की छलनी का ठहराव। भाग, बांस की छलनियां और पानी का पहलों में बम झोंका। शायद तुम्हें याद हो उस पारंपरिक शाला के पत्थरों से बने दालान की वो ठंडी सुबह, जब पानी के गहरे होश से उठती मध्यम नमी के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों में थमी वो बांस की बारी छलनी और मेरे हाथ में रेशों का वो गीला हिस्सा। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही तैयार कर लिया था इस जीवन का नया किस्सा। तुमने लुगदी के गाढ़े खोल को हौले से हिलाते हुए कहा था, ये सफेद रेशा कितना बारीक है ना। पर सच तो ये था कि मुझे उस महकते कक्ष में सिर्फ तुम्हारी उपस्थिति का साया ही मुकम्मल किनारा लगता था। वो ढलती खपरेल की छत के छोटे से झरोखे से छनकर आती हुई सुनहरी मटमैली किरणें, जैसे हमारे इस पहले कलात्मक मिलन के स्वागत में वक्त ने झुका दी हो अपनी कोमल पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमा वो कोमल कपास के भीगे कण जो धूप की रोशनी में चमक उठते थे। खुदा गवाह है उसे देख कर मेरी जिंदगी की हर जी हुई राह पल में सीधी हो जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन धरातल है। और मुझे समय की इस निरंतर बहती हुई शांत लहर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। पर्दे सफेद पन्ने और दीवारों पर जमी धूप, धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की खनक इस शांत वर्कशॉप के सूने और सर्द कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी।
जब तुम काम करते करते अचानक रुककर धूप में सूखने के लिए रखे कोरे पन्नों को निहारती हो। सच कहूं तो तुम पानी की तरह बहते हुए इस वक्त की रफ्तार को एक पल में थाम देती हो। तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो बाहर चलती तेज हवाओं का तीखा शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पत्थरों के बीच सूखते हुए नए कागज की वो सौंधी सौंधी महक चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है। जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो। लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवर और इंसानी बस्तियों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल मांग। तुम्हारी निश्चल सादगी ही तो मेरी इस कोरी दुनिया का सबसे तभी तो मैंने अपने जीवन के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। पारदर्शी बूंदे और कलाई की पीली गूंज, और फिर वो खिड़की के बाहर ढलती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल सुनहरे और सिंदूरी रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। कार्यशाला की उस खुरदरी लकड़ी की भरी मेज पर दिखती हुई ढलती धूप की वो कोमल रंगत, जैसे हमारी इस पाकसंग कोरी कायनात ने बिखेर दी हो अपनी सबसे खूबसूरत रहमत। तुम्हारी कलाई की वो रंगीन चूड़ियां जब छलनी को पानी से बाहर निकालते हुए आपस में हौले से टकराती है, ऐसा लगता है जैसे शांत कारखाने की गहराई से कोई प्राचीन और पवित्र राग गाते हैं। तुमने एक बार शर्मा कर अपनी आंखें झुकाते हुए मुझसे बहुत धीरे से कहा था, ये रेशा चाहे कितना भी कोमल हो और पानी में घुल सकता हो, मुझे हमेशा तुम्हारी परछाई बनकर रहना था। भाग बांस की छलनियां और पानी का पहला मध्यम झोंका। शायद तुम्हें याद हो उस पारंपरिक शाला के पत्थरों से बने दालान की वो ठंडी सुबह, जब पानी के गहरे हौज से उठती मध्यम नमी के बीच अचानक ठहर सा गया था पूरा समा। तुम्हारी उंगलियों में थमी वो बांस की बारीक छलनी और मेरे हाथ में रेशों का वो गीला हिस्सा। जब हमारी खामोश नजरों ने बिना कुछ बोले ही तैयार कर लिया था इस जीवन का नया किस्सा। तुमने लुगदी के गाढ़े घोल को हौले से हिलाते हुए कहा था,
ये सफेद रेशा कितना बारीक है ना, पर सच तो ये था कि मुझे उस महकते कक्ष में सिर्फ तुम्हारी उपस्थिति का साया ही मुकम्मल किनारा लगता था। वो ढलती खपरेल की छत के छोटे से झरोखे से छनकर आती हुई सुनहरी मटमैली किरणें जैसे हमारे इस पहले कलात्मक मिलन के स्वागत में वक्त ने झुका दी हो अपनी कोमल पलकें। तुम्हारी हथेलियों पर जमा वो कोमल कपास के भीगे कण जो धूप की रोशनी में चमक उठते थे, खुदा गवाह है उसे देख कर मेरी जिंदगी की हर उलझी हुई राह पल भर में सीधी हो जाती थी। ये जुड़ाव कोई इत्तेफाक नहीं, ये तो दो रूहों का एक मुकम्मल और पावन धरातल है। और मुझे समय की इस निरंतर बहती हुई शांत लहर के हर एक मोड़ पर सिर्फ तुम्हारी ही तलाश है। सफेद पन्ने और दीवारों पर जमी धूप धीरे धीरे हमारी वो खामोश गुफ्तगू एक मुकम्मल हकीकत में ढलने लगी। तुम्हारी हंसी की इस शांत भर कशाप के सूने और सर्द कोनों पर संगीत बनकर चलने लगी। जब तुम काम करते करते अचानक रुककर धूप में सूखने के लिए रखे कोरे पन्नों को निहारती हो, सच कहूं तो तुम पानी की तरह बहते हुए इस वक्त की रफ्तार को एक बनकर थाम देती हो। तुम्हारी आंखों का वो गहरा सन्नाटा जो बिना कुछ बोले ही सब कुछ कह जाता है, उसे महसूस करके तो बाहर चलती तेज हवों तीखा शोर भी एक शांत सुकून बन जाता है। अब जब भी इन पत्थरों के बीच सूखते हुए नए कागज की वो सोंधी सोंधी महक चलती है, मुझे तुम्हारी ही छुअन का एहसास होता है। जैसे तुम इस मिलन की भौतिक दूरी को मिटाकर हर घड़ी मेरे वजूद के बिल्कुल पास होती हो।
लोग ढूंढते होंगे शांति की गलियां बड़े बड़े सरोवरों और इंसानी बस्तियों में जाकर, पर मेरी शांति तो बस मुकम्मल होती है तुम्हारी इन हसीन और निश्चल बाहों में आकर। तुम्हारी ये निश्चल सादगी ही तो मेरी इस कोरी दुनिया का सबसे कीमती और सुंदर सरमाया है। तभी तो मैंने अपने जीवन के इस कोरे कागज पर सिर्फ तुम्हारा ही अक्स सजाया है। पारदर्शी बूंदे और कलाई की पीली गूंज, और फिर वो खिड़की के बाहर ढलती हुई सांझ, जब पूरा नभमंडल सुनहरे और सिंदूरी रंग में रंग जाता है। तुम्हारा हाथ अपनी हथेली में पाकर मेरा वजूद एक असीम सुकून से भर जाता है। कार्यशाला की उस खुरदरी लकड़ी की भारी मेज पर दिखती